हेलो दोस्तों, मैं रजनीश सुथार और आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। और आज हम बात करने वाले हैं कि गाड़ी सीएनजी में चालू रहती है तभी एससी चालू करने पे गाड़ी बंद हो जाती है, तो क्या प्रॉब्लम होता है वो अभी हम आपको पूरा वीडियो में दिखाएंगे। तो चलो देखते हैं। चालू कर, ऐसी चालू कर, ऐसी बंद है कि बंद है। ऐसी चालू कर दी, बंद करो। तो दोस्तों देख सकते हो, हमने इसका हेड खोला है और हेड में अभी ये देखो, आपको गाइड में चाल दिख रही होगी, बाल हिल रहा है। देखो आप, गैप हो गया, इसमें वाल कट गए हैं और सभी वाल की हालत ऐसी है। देख लो अभी आप, थोड़ा मैं वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर रहा हूँ। सभी वाल ख़राब है इसके। ये देख लो, गाइड भी कट गई है, इसका सीट भी कट गया है। हेड में सब गाइड, वाल, सीट सब डालना पड़ेगा, सब जल गए हैं। सीएनजी में यही दिक्कत रहती है, खास करके सभी गाड़ियों में, कि ये वाल्व वगैरह सब जल्दी से कट जाता है सीएनजी में चलते हुए। पेट्रोल में इतना नहीं कटता है, तो चलती रहती है गाड़ी। ये आपको दिख रहा होगा ऊपर की साइड, देखो ये जले हुए सब, ये सही है। ठीक है, तो अभी हम इसका पूरा हेड चेंज करने वाले। तो दोस्तों देखो, हमने ये हेड नया ला दिया है अभी और इसका फिटिंग चालू है अभी। तो आप देख सकते हो अभी इसका, देखो अभी हम दिखा रहे हैं इसका। ये गैसकिट नया डालेगा, हम बैंकों का डालेंगे और इसका टाइमिंग बेल्ट भी नया डालेगा। और वाटर पंप इसका हमने चेंज कर दिया है। अभी इसका पिस्टन देख लो आप, पिस्टन वगैरह सब ऐसा का ऐसा ही है, कुछ नहीं करना है इसमें आपको। सही है, तो इसको कोई नया कुछ रिंग वगैरह करने की ज़रूरत नहीं है। धुआं वगैरह देती है तो ही करना है, बाकी ज़रूरत नहीं है। लेकिन हेड का क्या है, हमने हेड पूरा चेंज कर दिया है, इसका सेकंड में दूसरा ला दिया है। तो देख सकते हो, इसका वाल वगैरह सब काम करवा के टकाटक करवा दिया है। अभी इसको हम फिटिंग करेंगे। तो देखो ये बेल्ट टाइमिंग का हमने कॉन्टिनेंटल का डाला है, ये वाला डालेंगे कॉन्टी टच का। और हेड गैसकिट के ऊपर हम सिलक लगाएंगे, क्योंकि हेड अभी हमने पुराना लाया है। अभी फ्रेश हेड इसका कट माल लगाया हुआ नहीं है, तो क्या है, वो कट नहीं लगाते तो ऑयल से नहीं चलाएंगे हम। इसके सिलक लगा के थोड़ा थोड़ा बहुत क्या लीकेज का प्रॉब्लम नहीं रहता है हेड में। और सभी दूसरी गाड़ियाँ बड़ी है, उसका भी काम करना है। तो देख सकते हो अभी फिटिंग चालू है अभी हमारा। ये हमने हेड लगा दिया है, अभी हेड का बोल्ट टाइट हो रहा है अभी। आप देख सकते हो, ये हेड का बोल्ट सब टाइट कर रहे हैं हम। इसको आपको टॉर्क से टाइट करो तो आपको 65 तक ही करना है, वरना आपके हिसाब से हाथ से ही कर दो, कोई टेंशन नहीं। 65 Nm तक टॉर्क लगाना है तो लगा सकते हो आप, बाकी ज़्यादा कोई ज़रूरत नहीं है इसमें। लेकिन अभी हेड फ्रेश है तो इतना कुछ टाइट करने की ज़रूरत नहीं है। बोल्ट 65 तक अपने हाथ से कर सकते हो, अंदाज से कर दो अपने हिसाब से। दोस्तों हमारी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है और वीडियो को लाइक ज़रूर करना है। हमारे सभी ऐसे ही वीडियो आपको मिलते रहेंगे। अभी हम कैम सापर इसके ऊपर लगाएंगे, ऑयल लगा रहे हैं अभी। ऑयल लगा के इसके ऊपर हम कैम साप लगा रहे हैं। अभी हमने देख लो, ये कैम सापर लगा रहे हैं इसके ऊपर। आप देख सकते हो कैम साप, और उसके आगे की सील भी लगा देंगे साथ में। ये क्या है, बाद में लगाने में दिक्कत रहती है। कभी कभी ये सील क्या लूज रहती है तो थोड़ा तकलीफ रहती है, निकल जाती, साथ में घूम जाती है नहीं डालते तो ट्यूब लगा के साइड साइड में थोड़ी बहुत लगा देनी है, लेकिन कैम के ऊपर नहीं लगनी चाहिए, सील वाले भाग में, वो आपको याद रखना है। और ये जो कैप लगाते हो, इसका जो अंदर डॉयल है
उसको आप मक्की बोलते हो, वो उसको ज़रूर लगाना है। उसके बिना क्या ये कैम आवाज़ भी करेगी और टाइट भी रहेगी, तो भी गाड़ी का फायरिंग अच्छा नहीं रहेगा। तो ये सब आपको लगाना ज़रूरी है। कोई मैकेनिक क्या है, एक एक कैम एक डॉयल नहीं होती तो चला लेता है, लेकिन ऐसे नहीं चलाना है आपको भी। परफेक्ट काम करना है तो क्या है, सब ये लगाना ज़रूरी है। तो अभी देख लो, इस हिसाब से सब फिटिंग हो रहा है। अभी फिटिंग हो गया है ये कैम हमारा। इसके ऊपर हम रॉकर बाद में लगाएंगे। इसका आगे के भाग को हम घुमा के एक बार कैम चेक कर लेंगे। डायरेक्टली रॉकर लगा के नहीं करना है आपको, एक बार कैम ज़रूर चेक करना है, फ्री होनी चाहिए। देखो ये टाइट हो गया। अभी हम आगे का लगा के आपको दिखा रहे हैं कैसे बोल्ट लगा के आपको एक बार चेक कर लेना है, ठीक है ना। इससे आगे एक बोल्ट लगा के आपको इसका कैम का ही बोल्ट लगाना है, दूसरा नहीं लगाना। अभी मैं दिखा रहा हूँ आपको, देख लो। ये ऐसे कैम का बोल्ट लगा के आपको एक बार घुमा के एकदम कैम फ्री होना चाहिए, एकदम फ्री घूमनी चाहिए। देख लो आप, इसे एकदम इजी घूमनी चाहिए। फिर आपको इसके ऊपर रॉकर लगा देनी है। इसके पहले एक बार फ्री रहनी चाहिए, इससे आपको पता चल जाएगा। रॉकर लगाओगे तो थोड़ी हार्ड रहेगी, तो इससे क्या है, अंदाज़ा थोड़ा कम रहेगा। तो अभी हमको रॉकर लगा देते हैं इसके ऊपर। रॉकर लूज नहीं रहनी चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है। अभी आगे का कवर लगा रहे हैं हम। अभी हमने इसके ऊपर चक्कर लगा दिया है, कवर भी लगा दिया है, चक्कर भी लगा दिया है। और ये बोल्ट कंप्लीट आपको बेल्ट लगाने के बाद भी टाइट कर लेना, कोई टेंशन नहीं इसका। और अभी हम इसका टाइमिंग बेल्ट लगा के आपको टाइमिंग तो दिखा रहे हैं, ठीक है ना। तो दोस्तों अभी हमने इसका टाइमिंग बेल्ट लगा दिया है। अभी हम आपको दिखा दे रहे हैं कि टाइमिंग किस तरह से होता है। आप देख लो, मैं ये अंदर मोबाइल डाल के दिखा रहा हूँ। ये मक्की के देखो ऊपर येलो वाला और मार्क सामने रहना चाहिए, जो टाइमिंग के ये पतरे पे मार्क है, और ये वाला मार्क, और नीचे वाला की तरफ देखना है आपको। ये मक्की भी ऊपर रहनी चाहिए और उसके आगे एरो है, देखो मक्की के आगे चक्कर पे एरो है, वो बिंदी है। वो बिंदी ऊपर वो सामने ऑयल पंप पे जो टिक मार्क है उसके सामने रहना चाहिए एग्जैक्ट, ठीक है ना। उस हिसाब से आपको भी कर देना है। और देख लो अभी ऊपर का अभी हम इसका टैपिट कर रहे हैं। टैपिट कर देते हैं फटाफट। टैपिट आपको 8 mm की पट्टी लेके करना है। ज़्यादा लूज भी नहीं रखना है, ज़्यादा टाइट भी नहीं रखना है। 8 mm की पट्टी जी आनी चाहिए। 8 mm की CNG में चला रहे हो तो 8 mm की पट्टी रखनी है आपको, ठीक है ना। 8,000 की पट्टी, 8 mm मतलब 8, उसके ऊपर 0.8 mm लिखा होता है, मतलब 8,000 होता है। 8 mm पूरा नहीं लेना है, नहीं तो बहुत लूज आ जाएगा। तो वो 0.8 mm थाउ के हिसाब से होता है, तो उसके हिसाब से आपको ये टैपिट सेट कर देना है। CNG में तो इतना ही करना है, 8 से 10 तक रख सकते हो आप। ज़्यादा पट्टी टैपिट गेज इसका ज़्यादा नहीं डालना है, ज़्यादा लूज नहीं रखना है आपको। तो अभी देख लो, हम पूरा टैपिट कर लेते हैं। थोड़ा मैं वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ।
सब फिटिंग हो गया इसका। अभी हम गाड़ी चालू करके दिखा रहे हैं आपको। अभी गाड़ी इसको स्टार्ट करते हैं हम। अब ऐसे चालू कर एसी पेट्रोल में खाली एसी चालू कर पहले। હવે ગેસમાં કાઢ ગાડી પ્રેસ થોડો કરજે બસ છોડ દે એસી બંધ કર ફરીથી ચાલુ કર એસી। तो दोस्तों हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।